सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों हमारे चैनल को और आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को कीजिए प्रेस। बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये है मेरी हीरो की स्प्लेंडर प्लस। तो दोस्तों इसमें टैपेड का नॉइज़ आ रहा है, मैं आपको सुना देता हूँ। अभी दोस्तों आपको कैमरे में सुनाई दे रही होगी या नहीं वो मुझे पता नहीं, लेकिन दोस्तों इसकी वॉल सेटिंग मुझे करना है। तो वॉल सेटिंग कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों ना मैं कोई गेज वापरता हूँ और ना ही कोई कुछ। वॉल सेटिंग दोस्तों अपने आप पे डिपेंड होती है कैसे करना है, तो दोस्तों वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो क्या क्या खोलना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले ये गियर का डंडा मुझे निकालना होगा। उसके बाद दोस्तों ये साइड मैग्नेट कवर, उसके बाद ये दोनों कैप्स हो गया दोस्तों। इसके आगे हमें कुछ खोलने की ज़रूरत नहीं। टाइमिंग बस हमें सेट करने तक आप ये खोल सकते हैं अगर आपको टाइमिंग का प्रॉपर मालूम नहीं है तो। लेकिन दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कैसा इसका टाइमिंग मिला था। सो फटाफट से दोस्तों जो है वैसे की वॉल सेटिंग तो प्रॉपर है, बस दोस्तों नीचे का जो वॉल था वो थोड़ा लूज़ था। तो दोस्तों वॉल सेटिंग करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ क्या करना पड़ता है। मैग्नेट पे दोस्तों यहाँ पे टी है, देख सकते हैं टी, और एफ़ है, मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ। एफ़ का मतलब है फास्ट टाइमिंग और टी का मतलब है टाइमिंग। तो दोस्तों ये फास्ट नहीं हमें करना है, टी पे रखना है इस तरह इस पोजीशन में। और दोस्तों वॉल को जो है वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। मैं दोस्तों कोई गेज नहीं यूज़ करता या कोई बस यूज़ किए तो हम ब्लेड यूज़ करते हैं जो 3 रुपीज़ में आता है, उसे दोस्तों यहाँ पे लगाना है और हमें चेक करके इसमें नॉर्मल प्ले रखना है ताकि दोस्तों ये इधर उधर हो सके। बस ऊपर नीचे प्ले नहीं रखना है दोस्तों, लेफ़्ट राइट प्ले रखना है इसमें, मतलब इस तरह से नहीं रखना। तो दोस्तों इतना काम मेरा हो गया। लेकिन दोस्तों इसमें जो नॉइज़ था एक्चुअली वो दोस्तों वॉल का नहीं था मेरे हिसाब से, क्योंकि दोस्तों वॉल जो है वो प्रॉपर थे, बस नॉर्मल लूज़ था। अगर नॉर्मल लूज़ रहेगा दोस्तों तो दोस्तों इतना इशू नहीं करेगा। तो उसके बाद जो है वो इसकी टाइमिंग चेन भी हमने न्यू डाली थी, लेकिन मेरा डाउट 100% दोस्तों जो है वो टाइमिंग चेन पे है। तो दोस्तों अब वापस टाइमिंग चेन अगर डालना हो तो दोस्तों इसका कॉस्ट 600 रुपीज़ गिरेगा। तो दोस्तों ये मुझे वेस्ट नहीं घालाना है, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप स्प्रिंग देख सकते हैं, ये स्प्रिंग दोस्तों टाइमिंग चेन की है, टेंशनर की स्प्रिंग है। तो ये स्प्रिंग में दोस्तों अंदर में एक डबल स्प्रिंग हमने डाली है ताकि दोस्तों इसका टेंशन जो है वो थोड़ा और हो सके, इसलिए दोस्तों ये डबल स्प्रिंग हमने की है। अब ये डबल स्प्रिंग हम इसमें अंदर धकेल देंगे और दोस्तों देखेंगे इसके नॉइज़ में कुछ फ़र्क होता है या नहीं। तो दोस्तों फटाफट से अभी ये सब कवर कर लेता हूँ और फिर आपको फाइनल में इसकी साउंड सुनाते हैं।